हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील। मेरा चैनल टेक्नो डीसीएन में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है दोस्तों 9 वाट बल्ब को कैसे रिपेयर करते हैं। चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। दोस्तों सबसे पहले आपको एक 9 वाट का एलईडी प्लेट लेना है। दोस्तों लेने के बाद दोस्तों 9 वाट एलईडी को कंपोनेंट स्टैंड में लगा देंगे। 9 वाट एलईडी की न्यूट्रल और फेस पर सोल्डरिंग आयरन की मदद से थोड़ा थोड़ा सोल्डरिंग करेंगे। दोस्तों एक 9 वाट का एलईडी बल्ब खराब वाला लेंगे। दोस्तों उसको खोलेंगे। दोस्तों पहले से ही इसका प्लेट और खराब वाला ड्राइवर निकाल दिया हूँ और 2 टुकड़ा वायर लेंगे दोस्तों और उसको बटन कोप के अंदर डाल दे रहे हैं। दोस्तों वायर को बटन कोप के ऊपर से वायर निकाल देंगे। दोस्तों दोनों निकाल दिया हूँ मैंने। आप बटन कोप के दोनों साइड के ऊपर सोल्डरिंग करेंगे दोस्तों सोल्डरिंग आयरन की मदद से। सोल्डरिंग करने के बाद दोस्तों हीट सिंक की बीच वाले होल से दोनों वायर को निकाल देंगे दोस्तों और हीट सिंक को लगा देंगे। दोस्तों देखिए किस तरह लगा दिया है मैंने। 9 वाट एलईडी प्लेट और दोनों स्क्रू लेना है दोस्तों। नाइन वाट एलईडी प्लेट का बीच में से वायर निकाल देंगे दोस्तों। अब दोनों स्क्रू को स्क्रू ड्राइवर की मदद से कस देंगे दोस्तों। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect. सोल्डरिंग करने के बाद कैप को लगा देंगे दोस्तों। अब एलईडी बन के तैयार है। अब चलिए टेस्ट करते हैं। दोस्तों मैंने होल्डर को बल्ब में लगा दिया है और स्विच को ऑन करूंगा तो एलईडी ग्लो करने लगेगी। ग्लो कर रही तो हमारा सर्किट वर्क कर रहा है दोस्तों। वीडियो आपको पसंद आई दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।